नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एग्ज़ाम पाथफाइंडर में, जहां हम आपके लिए गवर्नमेंट जॉब्स, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, एडमिशन और वैकेंसी से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और अलर्ट्स लेकर आते हैं। इसके लिए आप हमारे प्लेटफॉर्म alert.exampathfinder.com पे विजिट कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो हमारा ऐप जो है EPF अलर्ट ऐप, उसको भी प्ले स्टोर से इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों, RRB NTPC के द्वारा एप्लीकेशन निकाली गई थी 2019 में जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट और 12 अन्य पोस्ट की। तो उसका जो टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट है वो डिक्लेयर हो चुका है। तो इस वीडियो में मैं आपको डिटेल जानकारी दूंगी, तो वीडियो के अंत तक आप मेरे साथ बने रहिएगा। इससे रिलेटेड अगर आप कोई भी जानकारी चाहते हो तो यहाँ पे इस तरह से सारे अटैचमेंट गिवन है, जिसको आप देख सकते हैं। साथ ही जो रिजल्ट लिंक है वो भी आपको इस PDF में अवेलेबल मिल जाएगा, तो आप डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालना होगा। उसके बाद आप लॉग इन कर सकते हैं और अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। क्लिक हियर टू डाउनलोड रिजल्ट पे जब आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से आप इनके ऑफिशियल पोर्टल पे पहुंच जाएंगे, जहाँ पे आपको अपनी सारी डिटेल्स जैसे कि रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालनी होगी। जो भी डिटेल्स आप फिल करें, आपको ध्यान रखना होगा कि एकदम करेक्टली फिल्ड हो, तभी आप लॉगिन कर पाएंगे, अपना रिजल्ट डाउनलोड कर पाएंगे। अगर आपने इसका एग्जाम दिया था तो आप अपना रिजल्ट जल्द से जल्द चेक करें। इसका जो लिंक है आपको PDF में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से डायरेक्टली पोर्टल पे विजिट कर सकते हैं। तो इसका रिजल्ट आप जल्द से जल्द चेक करें और सारी डिटेल्स करेक्ट फिल करें, तभी आप लॉगिन कर पाएंगे। मैंने आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी सुनिश्चित कर दी। आप अपना रिजल्ट जल्द से जल्द चेक करें। अगर आप इस इवेंट को शेयर करना चाहते हैं तो शेयर बटन पर क्लिक करके शेयर कर सकते हैं फेलो कैंडिडेट्स के साथ। और इससे रिलेटेड अपडेट से बने रहने के लिए आप इस इवेंट को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और अगर आप कोई भी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते हो तो हमारे प्लेटफॉर्म पे विजिट करके डिस्कस बटन पे क्लिक करके हमारे प्लेटफॉर्म community.exampathfinder.com पे विजिट कर सकते हैं। इसका जो लिंक है मैं आप लोगों की मदद के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। और अगर आप कोई इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते हैं तो जब आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे एक राइट रिप्लाई का सेक्शन होगा, जहाँ पे आप रिप्लाई करके इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं और डिस्कशन स्टार्ट कर सकते हैं फेलो कैंडिडेट्स के साथ। ये हमारा प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे सारे नोटिफिकेशन सेक्शन वाइज बाइफरकेट कर रखे हैं। ये टॉप ऑर्गेनाइजेशन का सेक्शन है, अपडेट RRB से रिलेटेड है। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो जो भी उससे रिलेटेड लेटेस्ट नोटिफिकेशन है वो आपको यहाँ इजीली अवेलेबल मिल जाएगा, उसका इवेंट, तो आप यहाँ से देख सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं आशा करती हूँ कि आपको अधिक से अधिक इन्फॉर्मेशन मिल पाई होगी। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में।